हेलो फ्रेंड्स, वेरी गुड इवनिंग। इट इज़ माय नेक्स्ट वीडियो और ये हमारा कंपनी लॉ का पहला वीडियो। इसके पहले मैंने ऑडिटिंग के वीडियोस बनाए हैं, बट इट इज़ आवर नेक्स्ट वीडियो और ये है कंपनी लॉ। कंपनी लॉ का पहला चैप्टर है ये हमारा। Definition and nature of a company. Meaning of a company. It means a group of persons who have associated themselves together with a view to achieving some common purpose, which may be economic gain or otherwise. In this context, every partnership firm may be named and styled as company. इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स कि मतलब अगर कुछ दोस्त लोग मिलते हैं, सॉरी कुछ पीपल्स, अगर कुछ लोग मिल के कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं, मान लीजिए कुछ लोगों का एक ही गोल है, कोई एक गोल होगा, इकोनॉमिक गोल या पर्सनल गोल, कुछ भी गोल होगा। अगर उस गोल को अचीव करने के लिए कुछ लोग मिल के कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो उसी बिजनेस को हम बोलते हैं कंपनी। इकोनॉमिक गेन मतलब कि वो इकोनॉमिक्स से भी रिलेटेड हो सकता है या उनका पर्सनल भी कोई मोटिव हो सकता है। इन दिस कंटेक्स्ट एवरी पार्टनरशिप फर्म में बी नेम्ड एंड स्टाइल्ड एज कंपनी। इसीलिए जो हमारे पार्टनरशिप फर्म्स होते हैं वो भी कुछ लोग मिल के बनाए होते हैं, इसीलिए हम पार्टनरशिप फर्म को भी एक कंपनी का नाम ही देते हैं, या तो हम एक कंपनी के स्टाइल में ही उसको बोलते हैं कि हाँ एक ये कंपनी का ही कोई स्टाइल होगा। दैट्स वाई इट इज़ अ कंपनी। Definition of a company. According to section 220 of the Companies Act 2013 defines a company as follow. Company means a company incorporated under this act or under any previous company law. The above definition brings out only one feature of a company, that it exists only in the eyes of law and its corporate personality is granted to it by the law. थ्रू इट डज नॉट एग्जिस्ट फिजिकली। मतलब इसमें क्या बोल रहा है, इस डेफिनेशन में जो बोल रहा है कि कंपनी के सिर्फ एक ही फीचर बताए गए हैं कि वो क्या है, क्रिएटेड बाय लॉ है। वो सिर्फ लॉ की नज़र में ही कंपनी एग्जिस्ट करती है और उसकी कोई पर्सनालिटी होती है, उसकी एक कॉर्पोरेटिव पर्सनालिटी होती है सिर्फ और सिर्फ लॉ की नज़र में, और इसका कोई भी फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होता क्योंकि ये एक आर्टिफिशियल पर्सन होती है जिसको हम देख सुन नहीं सकते, बस इसको महसूस हम कर सकते हैं, और ये सिर्फ और सिर्फ लॉ की तरफ से ही क्रिएट की जाती है। यही है इसका डेफिनेशन। नेक्स्ट है हमारा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंपनी। अब कंपनी के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन, ये क्या होता है, रजिस्टर्ड होता है। अगर हम कोई भी कंपनी बोल रहे हैं कि अगर ये कंपनी है तो ये एक लॉ में कोर्ट में रजिस्टर्ड ही होती है। विदाउट रजिस्ट्रेशन कोई भी कंपनी रन नहीं कर सकती। आर्टिफिशियल लीगल पर्सन, ये क्या होती है, आर्टिफिशियल पर्सन होती है जिसको हम देख सुन महसूस कुछ भी नहीं कर सकते, बस इस देख और सुन नहीं सकते, इसको हम सिर्फ और सिर्फ फील कर सकते हैं। इंडिपेंडेंट और सेपरेट लीगल एंटिटी, ये क्या होता है, ये इंडिपेंडेंट होता है, ये किसी के आश्रित नहीं होता, इसके ओनर से सेपरेट लीगल एंटिटी होता है, इसके ओनर का नाम अलग चलता है और इस कंपनी का नाम अलग चलता है। परपेचुअल सक्सेशन, इसमें बोल रहा है कि अगर जैसे कि कंपनी के कोई जो ओनर है, ओनर के आने जाने से कंपनी पे कोई भी असर नहीं पड़ेगा। जैसे अगर ओनर की डेथ हो गई तो कंपनी बंद नहीं होगी, उसकी जगह ओनर चेंज होगा, बट कंपनी अपने नाम से रन करती रहेगी। सेपरेट प्रॉपर्टी, सॉरी एक पॉइंट हमारा छूट गया, कॉमन सील, इसका अपना एक मोहर होता है, ये मैनेजर के साइन से नहीं चलती है, ये क्या होता है, अपने मोहर से चलती है। अगर हम एक कंपनी से कोई भी डॉक्यूमेंट पास कराते हैं तो उस पर कंपनी का कॉमन सील लगना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। सेपरेट प्रॉपर्टी, इसकी अपनी एक खुद की प्रॉपर्टी होती है, अगर हम उसको सेल आउट करते हैं तो वो एक कंपनी के नाम से ही सेल आउट होती है, कोई भी मैनेजर के नाम से नहीं होती है या इसके एम्प्लॉयज़ के नाम से नहीं होती है, कंपनी की अपनी प्रॉपर्टी होती है और उसी के नाम पे होती है। हमारा नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर। जैसे कि अगर कंपनी के जो शेयर्स हैं तो ये अपना शेयर कहीं भी इशू और रिडीम करा सकती है, ये अपना शेयर कहीं भी इशू कर सकती है, कोई कंपनी को भी इशू कर सकती है, पब्लिकली भी इशू कर सकती है और प्राइवेटली भी इशू कर सकती है। लिमिटेड लाइबिलिटी, कंपनी की लाइबिलिटी कभी भी अनलिमिटेड नहीं होती है, इसकी एक सीमा तक ही लाइबिलिटी होती है।
कंपनी बनने टाइम ही इसकी लाइबिलिटी डिसाइड कर दी जाती है कि इसकी इतनी ही लाइबिलिटी होगी। ह्यूज फाइनेंस, अगर कंपनी हम खोलते हैं तो इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा ह्यूज फाइनेंस की ज़रूरत होती है, बहुत बड़े कैपिटल की ज़रूरत होती है। प्रोफेशनल मैनेजमेंट, अगर हम कंपनी चला रहे हैं तो हमें एक प्रोफेशनल मैनेजमेंट की भी ज़रूरत होती है। उस पूरे कंपनी को मैनेज करने के लिए एक प्रोफेशनल की हमें ज़रूरत होती है जो उस फील्ड में बहुत अच्छा हो, जो उस पूरे कंपनी को अच्छे से मैनेज कर सके। ठीक है, हमारे नेक्स्ट है लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील। इसका मतलब क्या होता है? कॉर्पोरेट व्हील मीन्स द प्रोटेक्शन इन द शेप और ऑल फॉर्म ऑफ कॉर्पोरेट पर्सनैलिटी। In fact, the whole law of company is based on the theory and the principles of the corporate entity or corporate personality. This principle may be called corporate wheel or the wheel of incorporation or the wheel of corporate personality. Such cases can be classified into two categories of follow. अब हम लोग ये जान लेते हैं कि लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील का मतलब क्या होता है। जैसे कि अब कंपनी बहुत लॉस में जाने लगी या अचानक से 2 4 5 लोग 5 कंपनियां आके बोलती हैं कि इस कंपनी पे मेरा इतना लाइबिलिटी है। कोई आके बोल रहा है मेरा 5 लाख का लाइबिलिटी, कोई मेरा 2 लाख का लाइबिलिटी, मेरा 4 लाख का लाइबिलिटी। तो अगर 2 4 लोग आके बोलते हैं इस कंपनी पे मेरा इतना लाइबिलिटी है, तो ये तो हो गया कंपनी की लाइबिलिटी। ठीक है, कंपनी सुन लिया कि हाँ ये मेरी लाइबिलिटी है, लेकिन कंपनी के एक्चुअल में लाइबिलिटी तो है, लेकिन वो फिर उसके पीछे के रीजंस फाइंड आउट करता है कि आखिर ये कंपनी पे लाइबिलिटी क्यों आया। तो वो उस सारे मेंबर्स, वहाँ के मैनेजर्स, डायरेक्टर की चेकिंग कराता है कि आखिर किसने क्या गलती की या फ्रॉड किया कि कंपनी पे इतनी लाइबिलिटी आई। तो जो जो गलतियाँ अगर किसी मेंबर्स की फाइंड हमें होती है और वो लाइबिलिटी जो कंपनी की लाइबिलिटी है हम वो उन पे ट्रांसफ़र करते हैं या पर्सनल लाइबिलिटी में हम उसको चेंज कर देते हैं, तो इसी को हम बोलते हैं लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील। जैसे कि 1 लाख 4 लाख की लाइबिलिटी आई थी कंपनी पे, लेकिन हमें पता चला कि मैनेजर की गलती की वजह से ये लाइबिलिटी आया, तो अब वो लाइबिलिटी कौन पे ऑफ करेगा? हमारा मैनेजर पे ऑफ करेगा, इसीलिए बोला गया है। तो यही हम बोलते हैं कि जब हम कंपनी लाइबिलिटी को एक पर्सनल लाइबिलिटी में चेंज कर देते हैं तो इसी को हम बोलते हैं लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील। ठीक है, समझ में आया? आई होप समझ में आ गया हो। और इसको हम 2 कैटेगरीज में डिफाइन किए हुए हैं कि एक तो किस किस कंपनी में होता है ये, और ये रीजंस क्यों क्यों होते हैं। तो किस किस कंपनी में होता है ये देख लेते हैं। लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील एज पर जुडिशियल लॉ इंटरप्रिटेशन। ठीक है, तो पहला किस कंपनी होता है? डिटर्मिनेशन ऑफ कैरेक्टर ऑफ द कंपनी। पहले तो हम कंपनी का कैरेक्टर जानते हैं कि वो जो कंपनी काम कर रही है वो किस कैरेक्टर से काम कर रही है, वो कैसा काम कर रही है, और मतलब कौन से गुड्स को लेके काम कर रही है, मतलब किस गुड्स को वो सेल आउट कर रही हो और गुड्स की क्वालिटी कैसी है। फॉर प्रोटेक्शन ऑफ रिवेन्यू ऑफ द गवर्नमेंट, ये हम क्यों करते हैं? क्यों मतलब हम पर्सनल कंपनी लाइबिलिटी को पर्सनल लाइबिलिटी में चेंज करते हैं कि जो हमें गवर्नमेंट को ईयरली या एनुअली रिवेन्यू देना पड़ता है एज अ टैक्स के रूप में, तो उस रिवेन्यू को हम अपने पास प्रोटेक्ट कर सकें। उस रिवेन्यू को जब हम साल भर बचाएंगे तभी ना एट एंड ऑफ द ईयर हम उसको दे पाएंगे, तो इसलिए भी होता है। फॉर प्रोटेक्शन ऑफ फ्रॉड्स, हमें फ्रॉड से बचने के लिए भी, हम अगर पहले से इसको करा लेंगे तो हम फ्रॉड से बच जाएंगे, और आफ्टर फ्रॉड तो हमें बहुत बड़ा लॉस हो ही जाएगा, तो फिर इसको कराने का कोई फ़ायदा नहीं होता है। वेयर अ कंपनी एक्ट एज एन एजेंट ऑफ इट्स मेंबर ऑफ अनदर कंपनी। मान लीजिए एक कंपनी कोई एजेंट का काम कर रहा है दूसरी कंपनी के लिए। मान लीजिए वो अपनी कंपनी के शेयर्स दूसरी कंपनी के शेयर्स में सेल आउट कर रहा है या उनके कंपनी के शेयर्स ले रहा है, तो इसको भी हम तब भी ये फ्रॉड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। डमी कंपनीज क्या होता है? जब 1-2 लोग मिलके अपने घर फैमिली मेम्बर्स के लोग ही मिलके जो कंपनी बना लेते हैं उसी को हम बोलते हैं डमी कंपनीज। तो डमी कंपनीज की जो भी लाइबिलिटी हो जाती है वो खुद ही पे आउट करते हैं, क्योंकि वहाँ तो कोई कंपनी एग्जिस्ट ही नहीं करती है। वो 1-2 लोग मिल गए और वो लोग ही कंपनी बना लिए, तो जब कंपनी के कोई मेंबर ही नहीं है तो लाइबिलिटी पे ऑफ कौन करेगा? तो वो लोग खुद ही करते हैं।
गवर्नमेंट कंपनीज में भी ऐसा होता है, जैसे जो भी गवर्नमेंट कंपनी रन करा रही है तो गवर्नमेंट कंपनी की भी अपनी वो लोग देखते हैं, जांच कराते हैं कि आखिर किस वजह से ये हो रहा है। हमारा नेक्स्ट है क्या, लिफ्टिंग ऑफ कॉरपोरेट व्हील अंडर एक्सप्रेस स्टेचरी प्रोविजन ऑफ डिफरेंट लॉज। अलग अलग लॉज के तरीके में हम देखते हैं कि क्या क्या रीजंस आते हैं। रिडक्शन ऑफ नंबर ऑफ मेंबर्स बिलो द स्टेचरी मिनिमम। जब क्या होता है, ये एक रीज़न ये भी होता है कि जितने मेंबर्स हमारे मतलब रजिस्टर्ड मेंबर्स हैं, और रजिस्टर्ड मेंबर से हमारे मेंबर्स डे टू डे कम होते जा रहे हैं, घटते जा रहे हैं, तो भी इसके कॉरपोरेट व्हील होने का चांसेस बहुत ज़्यादा होता है। मिस स्टेटमेंट इन प्रोस्पेक्टस, जैसे कि हमारे कंपनी के 5 मैनेजर्स हैं, तो पांचों मैनेजर अपना अपना प्रोस्पेक्टस बना के तो दे दिए, तो जिसके प्रोस्पेक्टस में गलती आई वही क्या करेगा, जो लाइबिलिटी आई है उसको पे ऑफ करेगा, वही लाइबल होगा उस लाइबिलिटी को पे ऑफ करने के लिए या पे बैक करने के लिए, कंपनी नहीं लाइबल होगी। फेलर इन रिटर्न एप्लीकेशन मनी, जैसे कि कुछ शेयर होल्डर होते हैं, उनका कुछ कॉल्स बचे रह जाते हैं, कॉल इन एरियर पढ़े होंगे, तो जैसे कि आप कंपनी वाइंडिंग अप होने के टाइम तो कंपनी पे तो इतनी लाइबिलिटी आ जाएगी कि आपके इतने कॉल्स बचे हुए हैं, तो कंपनी वो कॉल्स नहीं पे करेगी, वो कॉल्स का पैसा कौन पे करेगा, जो वो शेयर होल्डर्स हैं, वो आज तक नहीं किए तो इससे कोई मतलब नहीं है, वो कंपनी वाइंडिंग अप होने टाइम उनको देना ही पड़ेगा उतना पैसा। मिस डिस्क्रिप्शन ऑफ कंपनी नेम, जैसे कि कोई कंपनी नेम का गलत यूज़ कर रहा हो, जैसे कि हम कंपनी नेम का हम इसके कोई एम्प्लॉय हैं, हम अपने कंपनी का नाम लेके किसी से लोन ले लिए, तो वो लोन की जब लाइबिलिटी उस कंपनी पे आई तो वो कंपनी नहीं पे ऑफ करेगी, वो कंपनी देखेगी कि ये लोन लिया कौन है, क्योंकि कंपनी तो एक आर्टिफिशियल पर्सन है, तो कंपनी वो लोन लिया कौन है, तो वो जो लोन लिया होगा वही एम्प्लॉय होगा जो उसको पे बैक करेगा। वेयर सब्सिडरी कंपनी लॉसेज इट्स सेपरेट लीगल आइडेंटिटी, क्या होता है, कुछ सब्सिडरीज कंपनी होती है जिनके 51% अबव शेयर्स एक होल्डिंग कंपनी के पास होते हैं, तो जब सब्सिडरी कंपनी क्या करती है, अपनी सेपरेट लीगल एंटिटी धीरे धीरे खोती जाती है, अपनी नाम धीरे धीरे खोता जाता है, या बहुत ज़्यादा लॉस इनकर्ट करने लगता है, तो वो होल्डिंग कंपनी की जिम्मेदारी नहीं होती है उसका पैसा जमा करने का, वो जिम्मेदारी सब्सिडरी कंपनी की ही होती है कि वो अपना लॉस देखें कि किस वजह से हुआ है, और उनकी जो भी लाइबिलिटी आई है वो खुद पे ऑफ करें, क्योंकि जैसे कि 51% शेयर होल्डिंग कंपनी के पास है, तो जो बाकी शेयर्स 49% ऑफ शेयर्स हैं तो उनका प्रॉफिट इनको दिया जाता है, इसलिए लाइबिलिटी भी ये खुद ही पे ऑफ करते हैं अपना। इन्वेस्टिगेशन ऑफ ओनरशिप ऑफ कंपनी, कि अगर जैसे कोई फ्रॉड हो गया तो हम उसके ओनर की चेकिंग करेंगे कि इस कंपनी का ओनर कौन है, इस कंपनी को आखिर चला कौन रहा था और किस तरीके से चला रहा था, क्या रीजंस आए इसके ओनरशिप्स में कि ये फ्रॉड हुआ और ये लाइबिलिटी कंपनी पे आई, तो उस केस में ओनर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है उस लाइबिलिटी को पे बैक करने की, या उसके पीछे के रीजंस फाइंड करने के लिए कि आखिर ये फ्रॉड हुआ कहाँ से। डायरेक्टर्स विद अनलिमिटेड लाइबिलिटी, अगर कोई डायरेक्टर फ्रॉड करता है तो उस केस डायरेक्टर्स की भी लाइबिलिटी हमारी लिमिटेड होती है, लेकिन अगर उस केस में कि अगर जैसे कि कोई वो फ्रॉड किया है कंपनी में तो उसकी लाइबिलिटी को अनलिमिटेड कर दिया जाता है कि जितनी भी लाइबिलिटी आएगी अब वही पे बैक करेगा उसको। लाइबिलिटी ऑफ फ्रॉडुलेंट कंडक्ट ऑफ बिजनेस, अगर बिजनेस का कोई लाइबिलिटी ऑफ फ्रॉडुलेंट कंडक्ट ऑफ बिजनेस, मतलब इसमें क्या होता है कि जब कंपनी वाइंडिंग अप होने लगती है तो गवर्नमेंट क्या चेकआउट करती है कि कहीं कंपनी खोलने का यही तो मोटिव नहीं था कि अपने क्रेडिटर्स से पैसा ले लो और फिर उन क्रेडिटर्स को पे बैक ना करो और वो सारे पैसे लेके भाग जाओ और कंपनी वाइंड अप कर दो। तो अगर ऐसा कोई मोटिव एट द एंड ऑफ निकलता है तो उस केस में क्या होता है, उस कंपनी के सारे मेंबर्स लाइबल होते हैं वो लाइबिलिटी को पे बैक करने के लिए। नॉन पेमेंट ऑफ इनकम टैक्स, अगर इनकम एट द टाइम ऑफ वाइंडिंग अप अगर इनकम टैक्स का पेमेंट नहीं हुआ है तो वो इनकम टैक्स का पेमेंट करना ही करना होता है, और मतलब जैसे कि ओनर, ये ज़्यादातर रिस्पॉन्सिबिलिटी ओनर की ही होती है इनकम टैक्स पेमेंट करने के लिए, तो इस केस में ओनर लाइबल हो जाता है इनकम टैक्स पेमेंट के लिए। अल्ट्रा वायरस एक्ट,
अल्ट्रा वायरस एक्ट का मतलब ये होता है कि जैसे कि सारे मेंबर्स थे कंपनी के, अगर किसी मेंबर्स ने अपने ओवर पावर का यूज़ किया हो, तो जैसे उसको पावर कम दी गई हो लेकिन वो उस पावर का ज़्यादा यूज़ करके कोई लाइबिलिटी क्रिएट किया है, तो वो उसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो उस लाइबिलिटी का पे बैक करेगा। अंडरस्टैंड? मुझे तो होप है कि आपको ये पूरा टॉपिक समझ में आया हो, लेकिन आपको अगर फिर भी नहीं समझ में आया और डिटेल में समझना हो तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बोलिए कि मैम मुझे ये टॉपिक नहीं समझ में आया, तो मैं वो टॉपिक आपको इन डिटेल समझा दूँगी। और हमारा नेक्स्ट टॉपिक ये है कि इस कंपनी या सिटीज़न, क्या कंपनी एक सिटीज़न की तरह होती है? क्या एक कंपनी सिटीज़न होती है? सो नो, अ कंपनी इज़ नॉट अ सिटीज़न। नहीं, कंपनी एक सिटीज़न नहीं होती है। इन द आइज ऑफ लॉ, कंपनी इज़ अ लीगल पर्सन, इट इज़ नॉट अ सिटीज़न अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। हमारे लॉ की नज़र में क्या होता है कि कंपनी एक लीगल पर्सन है, वो एक लीगली रजिस्टर्ड पर्सन है, और ये एक सिटीज़न नहीं है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो, और अगर आपको इस वीडियो में कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप प्लीज़ मुझसे कमेंट करके पूछिए, और एज सुन एज पॉसिबल मैं इसका दूसरा वीडियो भी अपलोड करूँगी। हमारा फर्स्ट चैप्टर यहीं पे ख़त्म होता है, और आई होप आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम हुई हो तो आप मुझसे पूछें। एंड प्लीज़ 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 लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माई वीडियो। थैंक यू सो मच।